What's up guys? Yellow Cinematics. What's up guys? So first of all I want to thank you guys for supporting me. मेरी जो लास्ट वीडियो आई है चैंग एंड एल्सविन के ऊपर जो गाड़ी के ऊपर रिव्यू मैंने बनाया है, तो आई हैव गॉट अ मच बेटर फीडबैक एंड मच बेटर व्यूज़ ऑन इट. बस वॉच और भी इतना अच्छा ऊपर चला गया है, तो आई वांट टू थैंक यू ऑल गाइस. अच्छा यार, कट द क्रैप, इट्स नॉट अ क्रैप वैसे, कट द क्रैप. सो द थिंग इज़ दैट कि ना आपका भाई न्यू पीसी ले आया, ठीक है. तो इसके मैं कुछ स्पेक्स बताना चाह रहा था कि यार मतलब किस तरह मिला. एज आई ऑलवेज से कि पाकिस्तान में कोई चीज़ ऑथेंटिक और अच्छी चीज़ मिल जाना बड़ी बात होती है, ठीक है. यहाँ पे कोई चीज़ नहीं आती, कोई चीज़ नहीं आती. सो व्हाट आई गॉट इज़ Z440, ठीक है. Z440 आ गया. अच्छा, इसके स्पेक्स के बारे में बात करें तो देयर आर काफ़ी चूज़ी हो गया था मैं ना. आई विजिटेड लाइक 3 टाइम्स. मैं फी सेंटर गया, ठीक है. मेरा एक दोस्त है, ठीक है. ही बेसिकली वर्क्स कंप्यूटर से रिलेटेड बहुत काम और बहुत जीनियस किस्म का बंदा है अबाउट कंप्यूटर. तो वहाँ गए, पहले दिन गए तो भाई पीसी आउटर बॉडी से मैं मार खा रहा था. आउटर बॉडी मुझे पसंद नहीं आ रही थी पीसी की, ठीक है. जो मैं मतलब बेचारा थोड़ा शशका हो गया, पीछे पड़ी हुई थोड़ी सी शशके लिए लगे. तो ही सेड कि यार देख, तेरा 30-40 हज़ार रुपया टोटल ये खूबसूरती और ये लाइटिंग शेटिंग के चक्करों में लग जाना, पठानों वाले चक्करों में. तो मैंने 1-2 बॉडियाँ पसंद की, तो डैट वर लाइक 15 से 20 हज़ार रुपये की बॉडी थी और 800 रुपये का फ़ी फ़ैन था. और फ़ी फ़ैन मीन्स कि 8 फ़ैन लगने थे उस बॉडी. 8 फैन 8 तो 6400 रुपीज़ आई थिंक. 64 ही होता है ना, जो भी है. तो जितने बंदे वो उतने पैसे उधर लग जाने थे और 15-20 हज़ार रुपये की बॉडी लग जानी थी. और उसके बाद उसके शशके बचके ये वो लटर पटर. उसके बाद सबसे बड़ी बात, उसकी रीसेल वैल्यू कोई नहीं, इसकी भी नहीं है वैसे तो, उसकी भी नहीं है, एक ही बात है. लेकिन ये है कि ये मतलब मेरा पैसे बच गए, ठीक है. तो पाकिस्तान में हम पैसे बचाना बहुत ज़रूरी होता है, तो हम पैसे बचाते हैं. तो सीन ये है कि अब मैं इसके स्पेक्स के बारे में बात करता हूँ, ठीक है. फर्स्ट ऑफ ऑल इसके प्रोसेसर के बारे में बात करूँ तो प्रोसेसर इज़ 2630V3 वर्जन. Xeon प्रोसेसर लगवाया बिकॉज मेरा ज़्यादा काम गेमिंग का नहीं, एडिटिंग का है. मैंने एडिटिंग ज़्यादा करनी है, मैंने प्रीमियर प्रो ज़्यादा यूज़ करना है, मैंने फिल्मोरा करना है. एंड सबसे बड़ी बात, मैंने वो दोनों टेस्ट कर लिए हैं इसमें, ठीक है. Xeon प्रोसेसर है 2630 वर्जन 3 है, ये मैंने लगा लिए. वर्जन 3 फैमिली होती है इनकी अपना प्रोसेसर्स की, वो प्रोसेसर है. उसके बाद हार्ड डिस्क में आए तो SSD जो है वो 128 GB की इसमें विंडो फेंकी हुई है. और अगर हम आते हैं दूसरी ड्राइव्स के बारे में, 2 टेराबाइट की वो ड्राइव हैं, ठीक है. एक ड्राइव है 2 टेराबाइट की, एक ड्राइव है, ठीक है. और आई थिंक वो सैमसंग कंपनी की है और जो दूसरी आई थिंक हिटाची की है, आई गेस, ठीक है. तो इतना ज़्यादा मैंने उस पर गौर नहीं किया था, ठीक है. जो बेसिक मैंने गौर जिन चीज़ों पर करना था वो जो मैंने कर ली, ठीक है. अब नेक्स्ट थिंग जो आती है जी, वो हम बात करते हैं बेसिक GPU के बारे में. एज वी ऑल नो कि GPU इज़ हाउ मच इम्पोर्टेंट इन गेमिंग एंड एडिटिंग और गेमिंग में कितना इम्पोर्टेंट है. फायर प्रो W7000 हमने लगाया है इसमें. K4200 की बात चल रही थी बट वो अवेल नहीं हो सका, मिला नहीं. बट आई थिंक कि फ्यूचर में आई विल चेंज कर लूँगा, वो बंदा वाकफ़ है तो स्वैप हो जाएगा, ओके. तो उसको कर लेंगे हम चेंज, K4200 लगा लेंगे. क्योंकि K4200, और अगर हम W7000 की बात करें तो यार बेंचमार्क के थ्रू चेक करो तो ऑलमोस्ट वन एंड द सेम थिंग. अच्छा, इसमें भी कैटेगरीज आती हैं, मुझे पहले नहीं पता था, अब पता लग गई हैं कि कुछ कार्ड्स सिर्फ गेमिंग के लिए गुड रहते हैं, कुछ कार्ड्स सिर्फ एडिटिंग के लिए गुड रहते हैं. तो उस बंदे ने मुझे रेकमेंड किया यहाँ K4200, और फिर मैंने प्रीमियर प्रो की जो रिक्वायरमेंट्स है उसमें जाकर भी चेक किया, तो वहाँ पे भी W7000 भी था और K4200 भी था. लेकिन K4200 जो आ रहा था वो वर्क करता है 2018 तक के वर्जन के साथ, और जो ये W7000 था 2020 के साथ आ रहा था. आई डोंट नो कि ऐसी क्या चीज़ है कि जी वो लेटेस्ट के साथ भी सपोर्ट कर रहा है और वो नहीं कर रहा. अच्छा यार, फायर प्रो मैंने लगाया है, तो मैंने इसके बाद सॉफ्टवेयर भी चेक किए हैं, ऑल ओके, वर्किंग फाइन, सब कुछ. अच्छा, इसमें अगर पीसी की बात करें तो इसकी बैक साइड पे भाई 4-5 पोर्ट्स हैं USB की,
ठीक है, ये कोई नई बात नहीं है। फ्रंट पे 4-5 पोर्ट्स हैं, नॉट न्यू, ठीक है। और एक माइक की ऑप्शन एंड एक हेडफोन की ऑप्शन है इसमें, हेडफोन की ऑप्शन है, व्हाट ब्लंडर। अच्छा, हेडफोन की ऑप्शन है और उसकी माइक की ऑप्शन है। सो यार देखो, अभी मैंने पीसी में विंडो शिंडो कराई है, चीज़ें की हैं, ड्यूल मॉनिटर लगाए हैं। 1 मॉनिटर में पहले था, 1 मॉनिटर में अभी लेके आए, 1 मॉनिटर वो पड़ा हुआ है। आई डोंट नो व्हाट आई एम गोइंग टू डू, बट आई लव द मल्टी स्क्रीन प्रोसेस। ठीक है, ड्यूल स्क्रीन आ जाता तो मज़ा आता है यार काम करने का। ये बेसिकली जो है ना, प्रीमियर प्रो में यूज़ करना बड़ा ईजी होता है, एडिट करना बहुत ईजी होता है। उसमें से हम एक स्क्रीन जो डिस्प्ले वाली हम चेक कर रहे हैं कि फाइनल एडिटिंग क्या है, उसको मैं बड़ी स्क्रीन पे ले आता हूँ और बाकी सबको उधर रख के यूज़ करता हूँ। तो फॉर नाउ लाइक इट्स बीन 2 to 3 डेज़ पीसी लाया हूँ, तो उस पर एडिटिंग कर रहे हैं। तो अभी कल मेरे साथ एक ब्लंडर भी हो गया कि मेरा सारा डाटा फुड़क गया। अभी इसमें थोड़ा डाटा मैंने कॉपी किया ही था, कुछ वीडियोस थी, कुछ वीलॉग्स बनाए हुए थे। जिस दिन मैंने चैंगन एल्सविन की वीडियो बनाई थी ना, उस दिन मैंने एक वीलॉग भी तैयार किया हुआ था, लेकिन अफसोस सारा उड़ गया। अच्छा, तो कोई बात नहीं, हो जाता है डाटा भाई, जितना ज़्यादा कॉपी करके रखोगे उतना बचेगा। अच्छा, पीसी के बारे में बात करते हैं, ज़्यादा हम इधर उधर की बात नहीं करते। पीसी जो है ना इस वक्त मज़ा दे रहा है, डीवीडी रोम इसमें री राइटर लगा हुआ है जो कि आजकल इस्तेमाल नहीं होता, इट्स लाइक फ्री। ठीक है। अच्छा, इसकी टोटल कॉस्ट के बारे में बात करेंगे जब मैं डेस्क टूर बनाऊँगा ना, अपना पूरा डेस्क टूर, मेरे डेस्क टूर पे क्या क्या है उसके बारे में जब वीडियो बनाएंगे, तो फिर हम डेस्क टूर में इसकी बात करेंगे। फिर अगला जो बनाएंगे वो रूम टूर पे बनाएंगे। तो अगर इसमें मतलब आपको कोई इन्फॉर्मेशन चाहिए कि यार मैं पीसी बनवाना चाहता हूँ, मैं ये करना चाहता हूँ, मैं इस तरह मतलब ये स्पेक्स के साथ चाह रहा हूँ, तो यू कैन आस्क मी। जितना मुझे पता है मैं उतना तो आपको बताऊँगा ना कम से कम। तो यार वीडियो पूरी देखो और सब्सक्राइब ज़रूर करना है मेरे चैनल को। एंड आई एम ट्राइंग टू ग्रो ऑन दिस प्लेटफॉर्म, और ट्राई कर रहा हूँ, कोशिश कर रहा हूँ काफ़ी ज़्यादा। एल्सविन की वीडियो आई डोंट नो कि मेरी पहली वीडियो है जो इतनी जल्दी इतने व्यूज़ पे गई है। अभी तक जितनी बना रहा हूँ उतनी ही जा रही हैं, क्योंकि आई थिंक दी कंटेंट इज़ नॉट गुड आइदर, या कंटेंट बनाना नहीं आ रहा या कुछ भी है, लेकिन आई एम ट्राइंग माई बेस्ट। सो इंशाल्लाह हो जाएगा यार, कोशिश तो कर रहे हैं। ठीक है, अब देखें, एक चीज़ शौक है और एक चीज़ पैशन है, तो करना तो है ना। अब जो दूसरे जो सोर्सेज होते हैं ना, आपने जो दूसरे काम करने थे, जब आप वो कर लेते हो ना, फिर आप कुछ एक्स्ट्रा अपने पैशन की तरफ जाते हो। अगर डायरेक्ट पैशन की तरफ भी चले जाओ ना, तो कुछ चीज़ें पीछे रह जाती हैं। तो हमें ज़रा बैलेंस करना, वर्क लाइफ बैलेंस पे चलना है। तो दैट्स वाई आई एम ट्राइंग टू बी अ गुड कंटेंट क्रिएटर। व्हाट अ वर्ड। आई होप यू लाइक माई वीडियोज़, so kindly please subscribe. Thank you so much. Allah Hafiz.